नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल कैरियर पॉइंट में आपका फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों, मैं आज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आया फ्रेंड। इंडियन आर्मी, रेलवे, एसएससी, कोई भी एग्जाम हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। ये क्वेश्चन आपके किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और इंडियन आर्मी के लिए तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसलिए वीडियो को एंड तक देखिए और ध्यान से देखिए, एक भी क्वेश्चन मिस ना कीजिएगा। और प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इस वीडियो पे हम लाइक का टारगेट रखते हैं, कम से कम 40 लाइक तो जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, भारत का महान्यवादी कौन है? तो भारत का महान्यवादी कौन है? ए अशोक कुमार माथुर, बी रवि शास्त्री, सी कुमार सिंह, डी के वेणुगोपाल। तो हमारा राइट आंसर होगा के वेणुगोपाल इज राइट आंसर। नेक्स्ट, वायुसेना के अध्यक्ष कौन है? ए वीरेंद्र सिंह धनोआ, बी जितेंद्र खरे, सी मोहन मोंगा, डी रजनीश कुमार। तो हमारा राइट आंसर होगा ए वीरेंद्र सिंह धनोआ वायुसेना के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट, नौसेना के अध्यक्ष कौन है? ए बिपिन रावत, बी सुनील लांबा, सी के शर्मा, डी विशाल भटनागर। तो हमारा राइट आंसर होगा बी सुनील लांबा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन है फ्रेंड, जिसका आंसर आपको खुद देना है कमेंट बॉक्स में। उस क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा। लास्ट में क्वेश्चन है, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, थल सेना के अध्यक्ष कौन है? ए अरविंद सक्सेना, बी वी रेड्डी, सी के सिंह, डी बिपिन सिंह रावत। तो हमारा राइट आंसर होगा बिपिन रावत इज राइट आंसर। थल सेना के अध्यक्ष कौन है? बिपिन रावत, जो कि पौड़ी के हैं, पौड़ी उत्तराखंड के। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आई बी के अध्यक्ष कौन है? आई बी के अध्यक्ष कौन है? तो आई बी के अध्यक्ष ऑप्शन ए राजीव जैन, ऑप्शन बी के शर्मा, ऑप्शन सी उर्जित पटेल, ऑप्शन डी प्रदीप कुमार। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इज राइट आंसर, राजीव जैन आईबी के अध्यक्ष हैं। और क्वेश्चन में ये भी पूछा जाता है कि आईबी का फुल फॉर्म क्या है? तो आईबी का फुल फॉर्म होगा इंटेलिजेंस ब्यूरो। आईबी का फुल फॉर्म क्या है? इंटेलिजेंस ब्यूरो। और आईबी के अध्यक्ष कौन है? राजीव जैन। हमारे इस क्वेश्चन से 2 क्वेश्चन बन चुके हैं और कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप जरूर याद कीजिएगा कि आईबी के अध्यक्ष कौन है। और नेक्स्ट, बीएसएफ के अध्यक्ष कौन है? ए के शर्मा, बी के शर्मा, सी सुनील लांबा, डी राजीव जैन। तो हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन बी के शर्मा, बीएसएफ के अध्यक्ष हैं। और बीएसएफ का फुल फॉर्म बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। और नेक्स्ट क्वेश्चन, सीआरपीएफ के अध्यक्ष कौन है? ए राजीव राय भटनागर, बी मुकेश संगमा, सी विक्रांत कुलकर्णी, डी मनीष बहल। तो हमारा राइट आंसर होगा राजीव राय भटनागर सीआरपीएफ के अध्यक्ष हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और नेक्स्ट क्वेश्चन, आरबीआई के गवर्नर कौन है? ए प्रदीप मिश्रा, बी प्रफुल्ल पटेल, सी उर्जित पटेल, डी प्रदीप यादव। तो हमारा राइट आंसर होगा सी उर्जित पटेल इज राइट आंसर। और नेक्स्ट क्वेश्चन, एसबीआई के अध्यक्ष कौन है? ए रजनीश कुमार, बी देवेंद्र शर्मा, सी सुरेश कुमार, डी विकास कोहली। तो हमारा राइट आंसर होगा ए रजनीश कुमार इज राइट आंसर। और नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा, लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन है? ए जंग बहादुर, बी मल्लिकार्जुन, सी जयपाल सिंह, डी विकास हुड्डा। तो हमारा राइट आंसर होगा बी मल्लिकार्जुन इज राइट आंसर। नेक्स्ट, लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष कौन है? ए ब्रजेश शर्मा, बी विमल पाटेकर, सी अनीश तोमर, डी अरविंद सक्सेना। तो हमारा राइट आंसर होगा डी अरविंद सक्सेना इज राइट आंसर। नेक्स्ट, 7वें वेतन आयोग का अध्यक्ष कौन है? ए अशोक कुमार माथुर, बी के शर्मा, सी राजीव जैन, डी मुकेश भटनागर। तो हमारा राइट आंसर होगा ए अशोक कुमार माथुर इज राइट आंसर। 7वें वेतन आयोग का अध्यक्ष कौन है? अशोक कुमार माथुर। आपके किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट, 14 वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो 14वें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं ऑप्शन ए अमिताभ कांत, ऑप्शन बी रेखा शर्मा, ऑप्शन सी अश्विनी लोहानी, ऑप्शन डी वाई वी रेड्डी। तो हमारा राइट आंसर होगा वाई वी रेड्डी इज राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जो 15वें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? ए एन के सिंह, बी ललित मिश्रा, सी सुनील लांबा, डी नरेंद्र बत्रा। तो हमारा राइट आंसर है ए एन के सिंह। नेक्स्ट, भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन है? ए सौरव गांगुली, बी रवि शास्त्री, सी वीरेंद्र सहवाग, डी सचिन तेंदुलकर। तो इसका आंसर तो आपको जरूर आता होगा, जो क्रिकेट प्रेमी होंगे वो तो जरूर जानते होंगे। ऑप्शन बी इज राइट आंसर, रवि शास्त्री इंडियन क्रिकेट टीम के कोच हैं। और फ्रेंड लास्ट क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जीएसटी का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? ऑप्शन ए अक्षय कुमार, ऑप्शन बी अमिताभ बच्चन, ऑप्शन सी नरेंद्र मोदी, ऑप्शन डी सुषमा स्वराज। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो फ्रेंड्स, इतिहास की वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।